हेल्थ इज वेल्थ में आपका स्वागत है। मैं हूं दीप्ति राज। गाइज, आज हम बनाएंगे सर्दी जुकाम के लिए काढ़ा और साथ ही साथ इससे रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ेगी। तो इसके लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी 1 इंच अदरक का टुकड़ा, हाफ टी स्पून अजवाइन, 1 बड़ी इलायची, 2 छोटी इलायची, 2 टुकड़े दालचीनी के, 2 लौंग और 5 काली मिर्च। ये सभी चीज़ें रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने वाली है। और अब इन सब चीज़ों को हल्का सा दरदरा सा कूट लेंगे ताकि इसका जो फ्लेवर है अच्छी तरीके से आ सके। ठीक है गाइस। ये देखिए, इस तरह से इसे दरदरा सा कूट लेना है। और मैं ले रही हूँ 2 कप पानी। मैं यहाँ पर बना रही हूँ 3 लोगों के लिए। अब पानी में इन सभी मसालों को डाल देंगे और गैस का फ्लेम हाई कर देंगे। और गाइस, जब इसमें उबाल आ जाए तब गैस का फ्लेम कम कर देंगे ताकि अच्छे से इसका फ्लेवर आ सके इसमें। और तब तक वेट करेंगे जब तक ये पानी आधी ना हो जाए। ये देखिए, इसमें अच्छे से उबाल आ गया है और ये लगभग बन गया है। तो ये देखिए, इसे छान लेंगे। और मैं अपने लिए यहाँ पर बिना चीनी का निकाल रही हूँ। और जो बच्चे हैं बिना चीनी का पीना पसंद नहीं करते हैं। मैं हाफ टी स्पून चीनी मिला रही हूँ बच्चों के लिए। बच्चे बिना चीनी के पीना पसंद नहीं करेंगे, पर अगर बच्चे पी लेते हैं ऐसे बिना चीनी के तो ये बहुत ही अच्छा है। और उसके बाद लास्ट में इसमें मिलाना है हाफ टी स्पून देसी घी। इससे क्या होगा गाइस कि पुरानी से पुरानी खांसी जो भी है, वो जो कफ है वो बाहर आ जाएगी इसके साथ। और देखिए, ये बन गया है लगभग। तो आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। मेरा आजमाया हुआ है, इससे बहुत लाभ होता है। आगे भी इस तरह के हेल्थ टिप्स और हेल्दी रेसिपी मैं आप लोगों को बताती रहूँगी। तो इसके लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके। तो मिलती हूँ अगले वीडियो में अगले हेल्थ टिप्स के साथ। तब तक के लिए स्टे हेल्दी एंड हैप्पी ऑलवेज। बाय बाय एंड टेक केयर।